अस्सलाम वालेकुम गाइस, हाउ आर यू। अच्छा जी, ये भाई साहब आईफोन 8 की एलसीडी चेंज करने लगे हैं। तो देखिएगा ज़रा, ये भी उसको हीट दे रहे हैं उसकी प्लेट उतारने के लिए। आईफोन 8 है जी अली भाई। जी भाई। अच्छा ये देखें, अली भाई अभी उतार रहे हैं उसकी ट्रे। ये फ़ोन वाटर डैमेज था जिसकी वजह से इसकी स्क्रीन जो है वो डैमेज हो गई थी, और अभी हीट नहीं इसकी सही स्क्रीन चेंज करेंगे अली भाई। वहाँ कोटो पानी हो रही अली भाई बकवास मत करो, इधर दिखाएं। Which one? How much your shop? One. Much? One. 100. जी अली भाई कहाँ पहुँचे हो? जी भाई अच्छा उतार जी, दी ये गई अली है भाई ने स्क्रीन। ट्रे उतार लिया, इसकी और सही ये है। वाटर डैमेज है, अच्छा, और आप क्या करेंगे? आप स्क्रीन चेंज होगी। वो फ्लैक्सी तो उतारो यार, फिर देंगे। फ्लैक्सी उतारें भाई, दंदियाँ मत निकालें। कांदे काट दो। फ्लैक्सी उतारें, फ्लैक्सी फटाफट। अली भाई बहुत अच्छे टेक्नीशियन है। जी जी बिल्कुल। ये देखें हीट कैसे देनी है, ये ऐसे हिलाना है जैसे, हाँ। अच्छा जी, ये अली भाई अभी फ्लैक्सी उतारने लगे हैं, ये देखें अब उतार ही जाए सही। इधर देखो भाई, इधर पास लाओ ना भाई, अगर कटी गई ना इधर दिखाओ भाई, इधर भी दिखाओ ना, उधर क्या करना दिखा के। इधर दिखाओ भाई, उतारो। आप इस पर फोकस करो, यहाँ पे फोकस करो। तो मुझे दो, ऐसे उतारनी है इस तरह, तो तुम तो मुझे दो। ये देख, भाई ने इतनी ज़्यादा हीट दी है तो वो पिघलने से बच गई है। चलो आ जाओ, पकड़ो, ये पकड़ो, चलो सही रखो ये उतारो आप। ट्वीज़र ले ना, उतरेगा। ये लो इसके साथ उतारो। और ये भी उतार। ठीक है। ये नहीं वीर है, ये है, ये वाइट जो है जी, तो वही उतार भाई। उतारो। भाई गलत उतार रहे हो ना, इधर उतारो। ये देख, ये था, किधर रखा है वो? अभी हमारे पास न्यू स्क्रीन नहीं, उसका वेट कर रहे हैं, जैसे वो आएगी फिर बकिया वीडियो बाद में।